मम्मी, पापा, आप लोग के घर में बिन ब्याह जवान लड़का बैठा हुआ है और आप लोग के कानों पे जूं तक नहीं रेंग रही। अरे करवाओ ना, मेरे भी हाथ पीड़े हैं। क्यों नहीं करवा रहे मेरी शादी? अच्छा, तो फिर यही बता दे कैसे करवाएं। कोई तो आपका दोस्त होगा जो अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल सके। अरे ये नहीं पूछ रहा मैं ये पूछ रहा हूँ कि उनसे कहें क्या हम कि हमारा लड़का करता क्या है। अजय कह देना लड़का खिलाड़ी है, अपने करियर से खेलता है। बस बस इसीलिए तो मेरी शादी नहीं हो रही। अरे जब मम्मी आपको अपनी बेटे पे यकीन नहीं तो कोई अपनी बेटी क्यों देगा मुझे? अपने पुश्ताने बचा के भी रख लो, अपनी होने वाली बहू पे भी मारने पड़ सकते हैं आपको। और वैसे भी कह देना कि लड़का पढ़ाई कर रहा है। हाँ, क्या कहेंगे? और सब्जेक्ट क्या है तेरा? सब्जेक्ट मैं बताता ना, सब्जेक्ट इनके मीमोलॉजी, शेरोलॉजी, स्क्रीनोलॉजी, फोनोलॉजी, इटोलॉजी, स्क्रीनशॉटलॉजी। रहने दो जी। बस बस बहुत भूंडी बेइज्जती कर दी आप दोनों ने मेरी। आप लोगों को नहीं करवानी मेरी शादी, ठीक है? अब देखना, आप लोगों की आंखों के सामने ना किसी की लड़की को लेकर भाग जाऊंगा, फिर ना आपको पछतावा होगा, देखना। हाँ हाँ, कर ले जो करना है। आज तक एक भी लड़की ने भाव दिया है तुझे? लड़की लेके भाग जाऊंगा।